Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. सो बच्चों, आज इस वीडियो में हम क्लास 3 इंग्लिश यूनिट 2 चैप्टर 1 की एक वर्कशीट डिस्कस करेंगे। ये एक पोएम है जिसका नाम है बर्ड टॉक, जिसमें दो बर्ड्स जे एंड रॉबिन आपस में बातें कर रही हैं। लोगों को उन्होंने देखा कि ना तो वो बीटल्स खाते हैं, ना ही उनके पंख होते हैं, ना वो वायर्स के ऊपर बैठते हैं। तो उनको लगता है क्योंकि इंसान उनसे बिल्कुल अलग तरीके से बिहेव करते हैं तो वो बहुत फनी हैं। पोएम हम पढ़ चुके हैं। अभी केवीएस की वर्कशीट में जो कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस गिवन है उनके आंसर्स देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, रीड द फॉलोइंग लाइन्स फ्रॉम द पोएम। आपको पोएम से कुछ लाइन्स गिवन है एंड आंसर द क्वेश्चंस दैट फॉलो। इनको रीड करिए और उसके बाद जो क्वेश्चंस हैं उनको आंसर करिए। They don't eat beetles, they don't grow wings, they don't like sitting on wires and things. ना तो वो बीटल्स इंसेक्ट्स को खाते हैं, ना ही उनके पंख उगते हैं और ना ही वो वायर्स, तारों के और बाकी चीज़ों के ऊपर बैठना पसंद करते हैं। अभी क्वेश्चन है, फॉर whom does they refer in the lines? इन लाइन्स में दे किन के लिए यूज़ किया गया है? बर्ड्स किन की बातें कर रही हैं? वो इंसानों की बातें कर रही हैं, तो दे यूज़ किया गया है ह्यूमन बींग्स के लिए, human beings. Next is, what are the three things that they can't do? कौन सी वो तीन चीज़ें हैं जो वे नहीं कर सकते, यानी कि ह्यूमन बींग्स नहीं कर सकते, बर्ड्स कर सकती हैं। फर्स्ट इज ईटिंग बीटल्स, ना तो ह्यूमन बींग्स बीटल्स खाते हैं, बीटल्स। सेकेंड इज ग्रोइंग विंग्स, ना ही उनके पंख उग सकते हैं। एंड थर्ड इज सिटिंग ऑन वायर्स, ना ही वो वायर्स के ऊपर बैठते हैं या बैठ सकते हैं, सिटिंग ऑन वायर्स। नेक्स्ट इज विच शॉर्ट फॉर्म और कॉन्ट्रैक्शन वर्ड इज यूज्ड इन द लाइन्स। लाइन्स में कौन सा एक शॉर्ट फॉर्म वाला वर्ड यूज किया गया है? ये है डोंट, फुल फॉर्म है डू नॉट, डोंट। नेक्स्ट इज चूज द करेक्ट ऑप्शन। कुछ क्वेश्चंस आपको दिए हैं जिनके 4 ऑप्शन हैं, आपको बताना है कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। द 2 बर्ड्स इन द पोएम बर्ड टॉक आर। बर्ड टॉक में जो 2 बर्ड्स हैं वो कौन है? जेनी एंड जे, जे एंड वुडपेकर, रॉबिन एंड जे या फिर वुडपेकर एंड रॉबिन। वो बर्ड्स हैं रॉबिन एंड जे। नेक्स्ट इज द बर्ड्स आर सिटिंग इन अ। बर्ड्स कहाँ पर बैठी हैं? इन अ वेयर हाउस, इन अ गार्डन, इन अ बिल्डिंग और ऑन अ वायर। वो दोनों एक गार्डन में बैठी है। आपके पोएम की 3rd लाइन है, थिंग्स सेड द रॉबिन, थिंग्स सेड द जे, सिटिंग इन द गार्डन, टॉकिंग वन डे, सो दे वर सिटिंग इन द गार्डन। नेक्स्ट इज द बर्ड्स आर टॉकिंग अबाउट। बर्ड्स किन के बारे में बातें कर रही हैं? अदर बर्ड्स, दूसरी बर्ड्स के, सनसेट के बारे में, ड्रैगन्स के बारे में या फिर लोगों के बारे में। वो लोगों के बारे में बातें कर रही हैं, दे आर टॉकिंग अबाउट पीपल। नेक्स्ट इज रॉबिन एंड जे आर। रॉबिन और जे कौन है? 2 cats, 2 birds, 2 fish, 2 flowers, वो दोनों birds हैं। थर्ड क्वेश्चन इज स्टेट T फॉर ट्रू एंड F फॉर फॉल्स स्टेटमेंट्स। कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है, आपको बताना है वो ट्रू है या फॉल्स है। द बर्ड्स विश टू बी लाइक पीपल। बर्ड्स लोगों के जैसा बनना चाहती है। फॉल्स स्टेटमेंट है, उनको लोग बहुत फनी लगते हैं तो वो उनके जैसा नहीं बनना चाहती। रॉबिन डिड नॉट फाइंड पीपल फनी। फॉल्स स्टेटमेंट है, अगेन रॉबिन ने ही कहा था कि लोग कितने फनी हैं। जे लाइक्स टू सिट ऑन द वायर्स, ट्रू है, जे को पसंद है वायर्स पर बैठना। जे एंड रॉबिन डोंट ग्रो विंग्स। जे और रॉबिन के पंख नहीं उगे हैं, फॉल्स स्टेटमेंट है, दोनों बर्ड्स हैं तो विंग्स होंगे ही। बर्ड्स ईट बीटल्स, बर्ड्स बीटल्स को खाती हैं, ट्रू स्टेटमेंट है। बर्ड्स आर सिटिंग इन अ केज, वो एक केज पिंजरे में बैठी है, फॉल्स स्टेटमेंट है, वो वायर के ऊपर बैठी है, गार्डन में बैठी है अभी तो। नेक्स्ट इज वेरी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, व्हाट डू द बर्ड्स ईट। बर्ड्स क्या खाती है? सो बर्ड्स ईट बीटल्स। नेक्स्ट इज ऑन व्हाट डू बर्ड्स लाइक टू सिट। किस चीज पर बर्ड्स को बैठना पसंद है? सो बर्ड्स लाइक टू सिट ऑन वायर्स एंड थिंग्स। वायर्स के ऊपर और बाकी चीजों के ऊपर उनको बैठना अच्छा लगता है। नेक्स्ट इज व्हाट आर द 3 थिंग्स दैट पीपल कांट डू। इसका आंसर हम पहले भी कर चुके हैं। कौन सी 3 चीजें लोग नहीं कर सकते? फर्स्ट इज ईटिंग बीटल्स, then growing wings and sitting on things or wires.
नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट डू बर्ड्स थिंक ऑफ पीपल. बर्ड्स लोगों के बारे में क्या सोचती है. सो दे थिंक दैट पीपल आर फनी. नेक्स्ट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस. सजेस्ट एनी अदर टाइटल फॉर द पोएम बर्ड टॉक. पोएम का नाम बर्ड टॉक है, क्या कोई और नाम आप सजेस्ट कर सकते हैं इसका. इसका नाम फनी पीपल हो सकता है. ओके, नेक्स्ट इज इन व्हाट वेज डू द बर्ड्स फाइंड पीपल फनी. किन तरीकों से बर्ड्स को लगता है कि लोग फनी हैं. 3 रीजंस हैं इसके. सबसे पहला तो दे डोंट ईट बीटल्स, इसीलिए वो फनी है. सेकेंड इज दे डोंट ग्रो विंग्स एंड दे डोंट लाइक टू सिट ऑन वायर्स एंड थिंग्स. ओके, ये थे आपके बुक के क्वेश्चंस. अभी कुछ है लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस. कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस यूजिंग एम, इज और आर. एम यूज होता है आई के बाद, इज सिंगुलर सब्जेक्ट्स के आगे और आर प्लूरल प्लस यू के आगे. रॉबिन एंड जे ब्लैंक सिटिंग ऑन अ ब्रांच. रॉबिन और जे एक ब्रांच के ऊपर बैठी हैं. क्योंकि 2 बर्ड्स हैं, सिंगुलर नहीं है तो आर आएगा. सो रॉबिन एंड जे आर सिटिंग ऑन अ ब्रांच. रॉबिन सेज, रॉबिन कहती है आई ब्लैंक हेयर, आई एम हेयर, मैं यहाँ हूँ. जे ब्लैंक टॉकिंग विद रॉबिन, अभी सिर्फ जे बात कर रही है. सो जे इज. वीना एंड हर फ्रेंड्स ब्लैंक प्लेइंग, वीना और उसके दोस्त खेल रहे हैं. सो दे आर प्लेइंग. सुमन ब्लैंक टॉकिंग टू हर फ्रेंड, सुमन अपने दोस्त से बातें कर रही हैं. सो शी इज टॉकिंग. आई एम गोइंग टू दिल्ली टुमारो. सेकेंड क्वेश्चन इज द फॉलोइंग सेंटेंसेज आर जम्बल्ड. सेंटेंसेस जम्बल्ड हैं, यानी कि वर्ड्स को आगे पीछे कर दिया गया है. उनको रीअरेंज करिए टू मेक मीनिंगफुल सेंटेंस, ताकि एक मीनिंगफुल सेंटेंस बने. टॉकिंग आर एंड रॉबिन जे. सो रॉबिन एंड जे आर थिंकिंग. रॉबिन एंड जे आर थिंकिंग. नेक्स्ट ईट्स बीटल्स जे. जे ईट्स बीटल्स, जे बीटल्स खाती है. नेक्स्ट इज डोंट पीपल विंग्स हैव. पीपल डोंट हैव विंग्स, लोगों के विंग्स नहीं होते. नेक्स्ट इज राइट द शॉर्ट फॉर्म ऑफ द गिवन वर्ड्स. इन वर्ड्स की शॉर्ट फॉर्म आपको लिखनी है. डू नॉट को डोंट लिखेंगे, वी आर. सो वी अपोस्ट्रॉफ आर. आई एम, आई अपोस्ट्रॉफ एम. does not, doesn't, does apostrophe t. he is, he apostrophe s. cannot, can't होगा, can apostrophe t. write the past tense of the verbs given below. नीचे जो verbs given है उनके past tenses लिखने हैं आपको. sit का past tense होता है sat. talk, talked. grow, grew. know, knew. think, thought. eat, ate. say, said. like, liked. Fifth question is rearrange the following groups of words to make sentences. कुछ वर्ड्स गिवन है आपको, उनको रीअरेंज करना है ताकि एक सेंटेंस बने. एक आपके लिए किया भी गया है. रैन बॉल द कैच टू राहुल. राहुल रैन टू कैच द बॉल. एक तरीके से जंबल सेंटेंस था, सेम वैसा ही क्वेश्चन है. बार्क द डॉग एट द बॉय. सो द डॉग बार्क्ड एट द बॉय. Next is India, the is tiger animal of national the. The tiger is the national animal of India. The tiger is the national animal of India. Capital Delhi is the India of. Delhi is the capital of India. Brave is Ravi, a boy. Ravi is a brave boy. Is doctor mother my a. My mother is a doctor. To go to I want zoo. I want to go to zoo. Sixth question is use in, on,
और अंडर टू कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। इनको हम प्रीपोजिशंस बोलते हैं क्योंकि ये पोजीशन बताते हैं किसी वर्ड की। इन, अंदर, ऑन ऊपर, और अंडर मतलब नीचे। मदर कीप्स हर क्लोथ्स ब्लैंक द कबर्ड। कबर्ड में क्लोथ्स आप कहाँ रखते हैं? उसके अंदर रखते हैं। सो मदर ने भी क्लोथ्स को कहाँ रखा होगा? इन द कबर्ड। द चॉक बॉक्स ले ब्लैंक द टीचर्स डेस्क। चॉक बॉक्स टीचर के डेस्क के ऊपर होता है, सो ऑन द टीचर्स डेस्क। रेनू सॉ अ मंकी ब्लैंक हर वे टू स्कूल। रेनू जब स्कूल जा रही थी तो रास्ते में उसने मंकी को देखा, सो ऑन हर वे टू स्कूल। द स्क्विरल इज ब्लैंक द टेबल। द स्क्विरल इज अंडर द टेबल। स्क्विरल टेबल के नीचे थी। देर आर 6 eggs ब्लैंक द नेस्ट। तो नेस्ट के अंदर होंगे एग्स, सो इन द नेस्ट। द बेबी क्रॉल ब्लैंक द फ्लोर। फ्लोर के ऊपर ही बेबी क्रॉल करेगा, सो ऑन द फ्लोर। ओके, सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स। ये थे कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स ऑफ चैप्टर 3, पोएम 3, दैट्स ऑल। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।